ये चेक करो, हम अब आपको ये साफ़ करके दिखाएंगे। आप ये कारपेंटर अपने घर में कैसे साफ करें। इसका चार पूरा ले लेना है, आपने ये दोनों बोल्ट खोल लेने इसके, दूसरा भी खोल लेना है आपने। फिर आपने इसके न्यूट्रल वाल की पिन निकाल लेनी बाहर, ये देखो ये वाली पिन न्यूट्रल वाल निकाल लेना, इसको इधर रख दो। एक वो वाले पेचकस के साथ आपने इसका जो मेन जेट है वो खोल लेना। अभी हम इसका स्लो जेट खोलेंगे, ये देखो ये आगे ले उसको हम पेट्रोल लगाएंगे। ये इसको करेंगे वाश पेट्रोल के साथ, चेक करो। ये नजर आ रहे हो, देखो कितनी कार्बन जमी हुई इससे। इसको पेट्रोल साफ कराएंगे। कितना अच्छा हो गया। अभी आप इसके जो जेट है ये साफ करेंगे, इसको हम पेट्रोल लगाएंगे। ये देखिए दोनों साफ हो चुके हैं, आप चेक कर सकते हैं। साफ रोड लगा लेंगे, फिट करेंगे। सबसे पहले आपने इसका मेन यानी फिट करना है, ये देखो ऐसे ठीक हो गया। फिर इसका जो स्लो जेट है, ये देखो स्लो जेट ये आपने ये फिट करना है। आपके पास एक बोला पेशकश होना यार, तू थोड़ा सा सीधी गाल करके रोला दी। ये देखो ये हम इसको ऐड कर रहे हैं, जान से फिर इतने का लगा के। अभी हम इसके फ्लू डालेंगे। ये देखो मैं तेन वही तो कह रहा वा कि मट्ठा फिर मैं आ जाना वा ना। मेरी गल सुन, तू मैं चाइना दी वीडियो घल तो मैं पाउंड का सौदा कर लेने, फिर मैं आ जाना 1 to 5 थे आके वेच हुणे घल दे वीडियो। अभी हम इसको डब्बी लगाएंगे। ऐसे पेज चैट होते हैं भाई। हमारा ठीक हो गया। अच्छा जी, ये कारपेंटर आपका रेडी हो चुका है। हम इसको फिट करते हैं, आ जाओ आप। आपने अब इसको जो कारपेंटर हड्डी है ये लगानी है। इस साइड पे रिंग नहीं होता, इस साइड पे रिंग होता है। जो रिंग होता है वो आगे के साइड करना है आपको। हो गया। अभी जो इसके बोल्ट हैं 10 नंबर के, ये लगा देंगे। ये एक बड़ा है कि छोटा, जो बड़ा आता है वो पल्ली साइड पे आता है। अभी हम इसकी सिलाई फिट करेंगे। ये चेक करो सिलाई फिट करने का। छोड़ दे। हाँ जी, पकड़ के रख। ये लो आपका कारपेंटर, चेक करो। आपका भी कारपेंटर बिल्कुल रेडी हो चुका है। माशाल्लाह कितना खूबसूरत लग रहा है। ये चेक करो।